नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने हिंदी यूट्यूब चैनल संस्कृत क्लासेस में। तो दोस्तों आज की क्लास में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लेके आया हूँ जो आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों अभी रेलवे की भी आपकी फॉर्म निकले हुए हैं तो उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इसकी तैयारी करिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको आज बताऊंगा। तो हमारा आज से पहला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसके ऑप्शन है पुष्कर, लोकटक, वूलर या डल। तो इसका सही आंसर है वूलर। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक किस राज्य में स्थित है? तो इसका ऑप्शन है मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम। तो इसका सही आंसर है मणिपुर। अगला क्वेश्चन है, भारत में ताजे जल की सबसे बड़ी झील वूलर किस राज्य में स्थित है? तो इसके ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड। तो इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है? तो इसके ऑप्शन है मानसरोवर, चिल्का झील, पुलिकट, डल झील। तो इसका सही आंसर है चिल्का झील। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में वुल्लर झील स्थित है? तो इसके ऑप्शन है उत्तराखंड में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। तो इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण निम्न में से किस नदी पर किया गया? तो इसके ऑप्शन है कावेरी, गोदावरी, दामोदर, कोयना। तो इसका सही आंसर है दामोदर। अगला क्वेश्चन है, भारत के कोरमंडल तट सर्वाधिक वर्षा होती है? तो इसके ऑप्शन है जून सितंबर में, अक्टूबर नवंबर में, जनवरी फरवरी में, मार्च मई में। तो सही आंसर है अक्टूबर नवंबर में। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान? तो इसके ऑप्शन है माओ चिनराम, बीकानेर, शिमला, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है माओ चिनराम। अगला क्वेश्चन है, भारत पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस पर स्थित है? तो इसके ऑप्शन है झेलम, सतलज, ब्यास या चिनाव। तो इसका सही आंसर है चिनाव। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? तो इसके ऑप्शन है उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु। तो इसका सही आंसर है उड़ीसा। अगला क्वेश्चन है, विश्व के कुल वन क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा भारत में है? तो इसके ऑप्शन है 2.11%, 2.82%, 1.9%, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है 2.82%। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन संरक्षण विभाग की स्थापना कब की गई? तो इसके ऑप्शन है 1999 ईस्वी में, 1989 ईस्वी में, 1981 ईस्वी में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है 1981 ईस्वी में। तो दोस्तों ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लेके आया था, तो आप लोग तैयारी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरा प्यार नमस्कार।